सभी साथियों को नमस्कार। साथियों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे बनफशा के बारे में। जी हाँ साथियों, बनफशा के फ़ायदे कौन कौन से हैं, बनफशा का सेवन किस प्रकार किया जाता है, बनफशा को लेते समय किन किन बातों का परहेज करना है, आज के इस वीडियो में हम इसी विषय पर बात करेंगे। तो चलिए साथियों, पहले जान लेते हैं बनफशा के फ़ायदे के बारे में। साथियों, बनफशा का उपयोग नज़ला, खांसी, जुकाम, गले की खराश, मियादी बुखार में बहुत ही उपयोगी है। जी हाँ साथियों, जिन लोगों को खांसी की शिकायत है, खांसी चाहे किसी प्रकार की हो, मलगम वाली खांसी, काली खांसी, सूखी खांसी, साथियों सभी प्रकार की खांसी में बहुत ही उपयोगी है बनफशा का सेवन। साथियों, इसके साथ साथ जिन लोगों का नज़ला बिगड़ा हुआ है, अगर वह लोग नियमित रूप से बनफशा का सेवन करते हैं तो उन्हें आराम मिलता है। साथियों, जिन लोगों को मियादी बुखार की शिकायत है, जिन लोगों को हरारत रहती है, उन लोगों के लिए भी बनफशा का सेवन बहुत ही फ़ायदेमंद है। साथियों, बदलते हुए मौसम कारण जिन लोगों को हल्की मोटी सर्दी, खांसी, जुकाम की शिकायत होती है, अगर वे लोग बनफशा का सेवन करते हैं तो उन्हें सर्दी, खांसी, जुकाम की शिकायत से निजात मिलती है। तो चलिए साथियों, अब बताते हैं आपको कि बनफशा का सेवन किस प्रकार किया जाता है। साथियों, आपको लेना है 2.5 ग्राम बनफशा और 5 ग्राम मुलेठी। साथियों, जो बनफशा है उसको तो साबुत ही रहने दीजिए और जो मुलेठी है उसको हल्का सा दरदरा कूट लीजिए। अब साथियों, इन दोनों चीज़ों को एक साथ मिलाकर 300 ml पानी में अच्छी तरह से उबाल लीजिए। साथियों, उबलते हुए जब पानी 100 ml रह जाए तो आप इसको नीचे उतार लीजिए। साथियों, थोड़ा सा ठंडा होने के बाद इसको आप छानकर सुबह खाली पेट चाय की तरह सेवन करें। या साथियों, जैसे चाय पीते हैं उसी तरह से आपको इस बनफशा का सेवन करना है। साथियों, जो बचा हुआ खुकस है उसको आप रात को सोते समय एक बार फिर से 300 ml पानी में उबाल लीजिए। साथियों, उबलते हुए जब पानी 100 ml रह जाए तो आप इसको रात को सोते समय पुनः पी लीजिए। या साथियों, ये दवा आपको 2 बार काम में लेनी है, एक बार सुबह और एक बार रात को सोते समय। साथियों, ये ऐसा ही नुस्खा आपको लगातार 3 दिन सेवन करना है। 3 दिन के सेवन से जो आपको खांसी, नज़ला, जुकाम की शिकायत है वह दूर हो जाती है। साथियों, इस नुस्खे का सेवन गर्भवती स्त्रियों को नहीं कराना है। साथियों, इस दवा को लेते समय तली भुनी चीज़ें, ज़्यादा मसालेदार चीज़ों का परहेज करें। अगर साथियों मेरे द्वारा बताई गई जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और हमारी ऐसी जानकारी पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। फिर मिलेंगे एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।